अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि बरकातुहू। प्यारे दोस्तों, मुझे उम्मीद है आप जहाँ कहीं भी होंगे खैर आफियत से होंगे। आज फिर मैं आपके लिए एक बेहतरीन और लाजवाब नुस्खा लेकर आया हूँ। अगर आप में से कोई भी खांसी की वजह से परेशान हो, खांसी चाहे खुश्क हो या बलगमी हो, इंशाअल्लाह इस नुस्खे को इस्तेमाल करने के बाद हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी। नुस्खा शुरू करने से पहले अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि आने वाली हर नई वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। अब आइए बिला ताख़ीर नुस्खे को शुरू करते हैं। सबसे पहले आप 2 चम्मच शहद ले लें, फिर उसके बाद आधा चम्मच नमक लेकर दोनों को मिलाकर आग पर रख दें। जब शहद फट जाए तो साफ पानी लेकर 1 चम्मच के साथ इस्तेमाल करें। इंशाअल्लाह खांसी खुश्क हो या बलगमी हो हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी। उम्मीद करते हैं आपको ये नुस्खा पसंद आया होगा। अगर आप हमारे और नुस्खे देखना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी, आप वहां जाकर देख लीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।